सुनेडा बॉर्डर से जोरात सामग्री का सामान पंजाब के लिए रवाना किया है। तो गाड़ी पहुंच चुकी है और राधा स्वामी के अंदर खड़ी हुई है। यहाँ से लोड होकर ये सारा सामान जो है 13 जो गांव फैजलगढ़ जो इलाका है, तो फिरोज़पुर का जो ज़िला है वहाँ के 13 गांव पहुँचाया जाएगा। ये पानी की बोतलें हैं जो यहाँ से लोड हो रही हैं। ये 100 पेटियाँ हैं और ये हमारा सामान है, इसमें से इसके अंदर लोड किया जा रहा है। और एक सरपंच की निगरानी में जो है वहाँ तकसीम होगी। लिस्ट तैयार है।